बड़ा ही अनहद उत्सव और सम्मान के योग्य हमारे गुणाचार्य महोदय, तमाम शिक्षक साथी और मेरे पिता तुल्य बुजुर्गों, मातृशक्ति, आप सभी के चरणों में मेरा सादर वंदन। आप हमारे विद्यालय का प्लस पॉइंट परिवार का एक छोटा सा प्रयास आप देख रहे हैं। जितने बच्चे आए हैं, आप लोगों ने अगर जरा सा भी नोट किया हो, प्रत्येक बच्चे ने एक एक लफ्ज बेशकीमती कहा है। बतौर खास चेतना और वंशिका ने जो कविता पढ़ी, इतनी लंबी कविता याद करना ही अपने आप में एक बड़ा काम है। उसको याद करके और फिर उसको प्रस्तुत करना, आप हमारे विद्यालय के बच्चों की प्रतिभा आप देख रहे हैं। ये कोई रंजक कार्यक्रम नहीं है। आज हम हमारे देश के गणतंत्र दिवस के अनहद उत्सव को मनाने के लिए यहां एकत्रित हुए हैं और उस उत्सव का सबसे महत्वपूर्ण जो उद्देश्य है कि हम जिनकी बदौलत आज इस खुली फजा में बैठ के सांस ले पा रहे हैं, उन सब का शुक्रिया अदा करना, उन हुतात्माओं का धन्यवाद करना, उन वीरों को याद करना जिनकी बदौलत आज ये पल हमें नसीब हुए हैं। तो मेरा सभी अभिभावकगण से अनुरोध है कि कृपया एक बार वो बैठ जाएंगे सभी। मैं भी उन्हीं वीर आत्माओं के लिए एक छोटी सी कविता आपकी नजर कर रहा हूं। एक एक लफ्ज सुनिएगा। आज तो सूर्य देवता थोड़े से मेहरबान हुए हैं, नहीं तो कितनी कड़कड़ाती ठंड, इतनी कड़कड़ाती ठंड में इस देश की सीमाओं के जो प्रहरी हैं, सोने से भी कम तापमान में जो इस देश की सरहदों की रक्षा के लिए सदैव तत्पर खड़े रहते हैं, उनके निगहबान खड़े रहते हैं, हमारे पासबान बने रहते हैं, उन्हीं को समर्पित एक कविता आपकी नजर में कर रहा हूं। है नमन उनको कि जो इस देह को अमरत्व देकर, एक एक लफ्ज सुनिएगा, कलेजे में ना उतर जाए तो मुझे कहना फिर। है नमन उनको कि जो इस देह को अमरत्व देकर इस जगत में शौर्य की जीवित कहानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय, है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय, जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं, जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं। है नमन उनको। जो एक सैनिक सीमा रेखा पर खड़ा होता है, वो एक अकेला नहीं होता है, उसके साथ उस पिता की परवरिश, उस मां का स्नेह, उनके माता पिता के प्रणय सूत्र में बंधने से लेकर के उसकी परवरिश तक का वो सारा का सारा वो अरसा उसके साथ होता है। पिता जिसके रक्त ने उज्ज्वल किया कुल वंश माथा, पिता जिसके रक्त ने उज्ज्वल किया कुल वंश माथा, माँ वही जो दूध से इस देश की रज तोल आई, बहन जिसने सावनों में भर लिया पतझड़ स्वयं ही, हाथ ना उलझे कलाई से जो राखी खोल लाई, बेटियां जो लोरियों में भी प्रभाती सुन रही थी, पिता तुम पर गर्व है चुपचाप जाकर बोल आई, बेटियां जो लोरियों में भी प्रभाती सुन रही थी,
पिता तुम पर गर्व है, चुपचाप जाकर बोल आई। है नमन उस बेहरी को जहां तुम खेले कन्हैया। घर तुम्हारे परम तप की राजधानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय। हमने लौटाए सिकंदर, सर झुकाए मात खाए। सिकंदर भी लौट गया था शिकस्त खा के यहां से। हमने लौटाए सिकंदर, सर झुकाए मात खाए। हमसे भिड़ते हैं वो जिनका मन धरा से भर गया है। हमसे भिड़ते हैं वो जिनका मन धरा से भर गया है। नरक में तुम पूछना अपने बुजुर्गों से कभी तुम। एक जवान अपने दुश्मनों को ललकार कर कह रहा है, नरक में तुम पूछना अपने बुजुर्गों से कभी तुम। उनके माथे पर हमारी ठोकरों के ही निशान है। उनके माथे पर हमारी ठोकरों के ही निशान है। जोझना यमराज से आदत पुरानी है हमारी। उत्तरों की खोज में फिर एक नचिकेता गया है। उत्तरों की खोज में फिर एक नचिकेता गया है। नमन उनको कि जिनके सामने हारा प्रभंजन। है नमन उनको कि जिनके सहारा प्रभंजन। काल को तुक जिनके आगे पानी पानी हो गए हैं। है नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय। लिख चुकी विधि तुम्हारी वीरता के पुण्य लेखे। विजय के उद्घोष गीता के कथन तुमको नमन है। लिख चुकी विधि तुम्हारी वीरता के पुण्य लेखे। विजय के उद्घोष गीता के कथन तुमको नमन है। राखियों की प्रतीक्षा सिंदूर दानों की व्यथाओं। देश हित प्रतिबद्ध यौवन के स्वपन तुमको नमन है। देश हित प्रतिबद्ध यौवन के स्वपन तुमको नमन है। बहन के विश्वास भाई के सखा कुल के से। भारतवर्ष में का उदाहरण, जब किसी को संतान नहीं होती तो पिता 1 वर्ष तक सोमवार के व्रत रखते हैं। उसी अवधारणा को कविता में प्रयोग है कवि ने। बहन के विश्वास भाई के सखा कुल के सहारे। पिता के व्रत के फलित कुल के सहारे तुमको नमन है। नमन उनको कि जिनको पाकर मृत्यु हुई पावन। जब देश का कोई सैनिक यमराज के यहां जाता होगा, वहां भी उत्सव होता होगा, वहां भी अनहद नाद होता होगा। है नमन उनको कि जिनको पाकर मृत्यु हुई पावन। शिखर जिनके चरण छूकर और मानी हो गए हैं। शिखर जिनके चरण छूकर और मानी हो गए हैं। नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय। जो धरा पर गिर पड़े पर आसमानी हो गए हैं। नमन उनको कि जिनके सामने बौना हिमालय। दौलत ना अता करना मौला, दौलत ना अता करना मौला, शोहरत ना अता करना मौला। बस इतना अता करना मौला, चाहे जन्नत ना अता करना मौला। शम्माए वतन की लो पर जब कुर्बान पतंगा हो। होंठों पे गंगा हो हाथों में तिरंगा हो। होंठों पे गंगा हो हाथों में तिरंगा हो। जय हिंद, जय हरियाणा, जय भारत।